टॉमी एक छोटा प्यारा कुत्ता था। वह रामू किसान के घर में रहता था। एक रात खेत में कुछ चोर घुस आए। सब लोग गहरी नींद में सो रहे थे। टॉमी की नींद खुल गई। उसने जोर जोर से भौंकना शुरू किया। रामू कुत्ते की आवाज सुनकर जाग गया। वह तुरंत बाहर भागा। चोर टॉमी की आवाज से डर गए। वे खेत से भाग खड़े हुए। रामू ने टॉमी को प्यार से गले लगाया। उसने कहा, तू तो मेरा सच्चा रक्षक है। टॉमी पूरे गांव का हीरो बन गया।